दोस्तों, किस प्रकार से इस खजूर के प्लांट ने अपनी जड़ों से घोंसला बनाया है, जो कि काफी अमेजिंग लग रहा है। ये खजूर का प्लांट मैंने गमले में लगाया हुआ था, लेकिन कुछ महीनों से ये ग्रो नहीं कर रहा था। मैंने काफी सर्च किया काफी सारी वेबसाइट और ऐप पर, लेकिन सफलता नहीं मिली। फिर मैंने प्लांट को गमले से बाहर निकाला, देखा तो जड़ों का गुच्छा जैसे आपस में लड़ रही हो। फिर मैंने इनकी कटिंग की और जो रूट्स में मिट्टी भरी हुई थी उससे बाहर निकाला, तो उसने घोंसले का शेप ले लिया। मैंने रूट्स को किस तरह काटना है इसकी पूरी वीडियो बनाई है, आपको आने वाले वीडियो में देखने को मिलेगी। तब तक के लिए धन्यवाद।